بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى بالله وكيلا. ہمارا آج کا ٹاپک, آج ہم نے دو چیزیں اسٹڈی کرنی ہیں جیسے کل اسٹڈی کی تھیں, اور وہ ہے جو اسٹرکچر آف ڈائیکارٹروف اور اسٹرکچر آف مونوکارٹروف اور ان کا کمپیریزن. اور جیسے کل ہم نے اسٹڈی کیا تھا بالکل ویسے ہی آج بھی. یاد دیکھیے کہ یہ ہمارے تھیری کے ساتھ ساتھ پریکٹیکل میں بھی شامل ہے, یہ کوسچن تھیری میں بھی شامل ہے اور پریکٹیکل میں بھی شامل ہے. اس میں چلیں بہت سے ڈائگرامس ہیں دیکھتے ہیں. جی یہ میں آپ کے سامنے جو ڈائگرام رکھی ہے اس میں ایک سے زیادہ ڈائگرامس ہیں. اس کا ہیڈنگ ہے جو آج کا ہمارا پہلا ہیڈنگ ہے, یہ کوسچن ہے اسٹرکچر, پرائمری اسٹرکچر آف ڈائیکارٹروف. ہمارا آج کا جو پہلا کوسچن ایکچولی وہ ہے پرائمری اسٹرکچر آف ڈائیکارٹروف. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ڈائیکارٹروف ہے اور اس کا جو اسٹرکچر ہم اسٹڈی کریں گے پرائمری اسٹرکچر ہے, یعنی بیفور سیکنڈری گروتھ, سیکنڈری گروتھ سے پہلے. اس کا مطلب ہے کہ یہ ینگ روٹ ہے, سانس بانے میں یہ کہہ لیجیے اٹ از اسٹرکچر آف اے ینگ ڈائیکارٹروف. یا ایسے پودے جو ہرگیشس ہوتے ہیں, اینیمل ہوتے ہیں جن میں سیکنڈری گروتھ نہیں ہوتی, ان میں گزار ہے وہی جنگ ہے اور وہی ایڈلٹ ہے, ان کا اسٹرکچر اس طرح کا ہوتا ہے یا ہو سکتا ہے بیفور سیکنڈری گروتھ کا اسٹرکچر اس طرح کا. اب یہاں پہ اکٹھی چار ڈائگرام بنی ہوئی ہیں, اس میں تھوڑا سا ہو چکے وہ بک سے کاپی کیا ہے, کلیئر نہیں ہے. یہ پورا ٹی ایس ہے, غور کیجیے جہاں میں پوائنٹر سے اشارہ کر رہا ہوں یہ کمپلیٹ ڈائگرام ہے ٹی ایس ہے, لیکن صرف یہ ہے اس میں آؤٹ لائن دی ہوئی ہے. اس کا جو اندر والا پورشن ہے یہ والا یہ اتنا کلیئر نظر نہیں آ رہا ہوگا, اور اسی کی ڈیٹیل یہ نظر آ رہی ہیں جو یہ یہاں پہ دکھائی گئی ہیں, سب اس کی ڈیٹیل ہیں جو یہ سینٹر والا پورشن. اب جیسے میں کل بتا چکا ہوں کہ جب ہم کسی چیز کے ٹی ایس کو دیکھتے ہیں تو وہ گول ہوتا ہے, روٹ اور اسٹیم کی بات ہو رہی ہے, روٹ اور اسٹیم کا ٹرانسفر سیکشن جب کاٹتے ہیں تو وہ گول ہوتا ہے. یہ تصویر میں آپ کو گول نظر آ رہا ہے, سارے اسٹیم اور روٹ. اب کل یہ بات ہوئی تھی کہ ہم اسٹیم کو تو ہم نے کل کمپیئر کیا تھا ڈائیکارٹ اسٹیم کو مونوکارٹ اسٹیم سے, آج ہم کمپیئر کر رہے ہیں ڈائیکارٹ روٹ کو مونوکارٹ روٹ سے. اور جب یہ مکمل ہو جائیں گے تو پھر آپ اسٹیم اور روٹ کو بھی کمپیئر کر سکیں گے کہ چاروں میں سے کیسے پتہ چلے گا. چونکہ یاد رکھیے جیسے میں نے کل بتایا تھے جو موسٹ امپورٹنٹ کریکٹر ہوتے ہیں ڈسیشن کریکٹر, کل میں نے بتا دیے تھے کہ ہم ان کریکٹر کی بیس پہ پہچان سکتے ہیں. کل جو بات ہوئی تھی وہ تھا ڈائیکارٹ اسٹیم اور ڈائیکارٹ روٹ, اور آج ایسے ہی میں جو کچھ کریکٹر بتاؤں گا وہ بڑے واضح ہوں گے جس کی وجہ سے ہم ڈائیکارٹ روٹ اور ڈائیکارٹ اسٹیم میں فرق کر سکتے ہیں. یہ پوائنٹ ہے جی, بہت امپورٹنٹ پوائنٹ, اور میں یہیں سے ہی شروع کرنے لگا ہوں, ڈیٹیلس جو ہیں وہ باقی بعد میں دیکھیں. اب یاد رکھیے کہ یہ تو ٹی ایس ہے کمپلیٹ, لیکن جو ہم نے پہچان کر لی ہے یہ, چونکہ یہ بہت لو پاور پہ, ہائی فارم جب ہم دیکھیں گے تو یہ ان میں سے کوئی بھی ڈائیگرام, یہ ہو سکتی ہے, یہ ہو سکتی ہے, یہ ہو سکتی ہے. سب سے اچھی ڈائیگرام یہ والی ہے جو جس کو میں نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے, یہ ڈائیگرام جس کو میں نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے. لیکن ان چاروں میں دوبارہ دیکھیے گا, میں اس کی اور اس کی بات کر رہا ہوں, تین جو چاروں میں سے تین ڈائیگرام ہیں جو ایل آر یعنی بڑا کر کے دکھایا گیا ہے, یعنی ہائی پاور پہ آپ دیکھیں تو کیا نظر آئے گا. اب میں کریکٹر بول رہا ہوں, آپ نوٹ کرنا چاہیں تو نوٹ کر سکتے ہیں, لکھنا چاہیں لکھ سکتے ہیں, آپ کی ہمت ہے آپ اس کو کیسے یاد رکھتے ہیں. میری ورڈنگ پہ غور کرنا ہے, میری ورڈنگ ہے اسٹار شیپ زائلم. یا دیکھیے گا ہمارے ہیڈنگ ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں وہ ہے ٹی ایس آف ڈائیکارٹ روٹ, یا آلٹرنیٹ لفظ ہے پرائمری اسٹرکچر آف اے ڈائیکارٹ روٹ. اور جو تصویر آپ کے سامنے ہے جس میں کہ ڈیٹیل پہ ہم دیکھ رہے ہیں اس کے اسٹرکچر کو ہائی پاور ہائی میگنیشن پاور پہ, آپ کو بڑے واضح طور پر میں لفظ کال کر رہا ہوں اسٹار شیپ, چیک کریں آپ سمجھتے ہیں اس بات سے واقف جو اسٹار ڈرا کرتے ہیں اردو میں ستارہ, تو ہم عام طور پر پانچ کونوں والا ستارہ دکھاتے ہیں. اگر آپ نے کبھی ستارے کی ڈائیگرام دیکھی ہو تو پانچ کونوں والا ستارہ دکھایا جاتا ہے. لیکن بہرحال یاد رکھیے آپ میں سے کچھ لوگ شاید واقف ہوں, ڈو یو نو, جی یہ میں آپ سے سوال کرنے لگا ہوں, کلاس میں سے کسی کو پانچ کونوں والے ستارے کے علاوہ کسی اور ستارے کی شیپ کے بارے میں کوئی انفارمیشن ہو وہ اپنا ہینڈ ریز کر سکتے ہیں. وہ آپ ہینڈ ریز کریں گے تو میں آپ کو الاؤ کروں گا ان میوٹ, پھر آپ جواب دے سکیں گے. کوئی جواب دینا چاہتے ہیں اگر آپ کے پاس کوئی نالج ہے اس چیز کے بارے میں کہ پانچ کونوں والے ستارے کے علاوہ بھی کوئی اور ستارہ ہو سکتا ہے, دنیا کے لحاظ سے بات ہو رہی ہے, اینی ون ہو وانٹ ٹو آنسر.
अगर आप जॉब देना चाहें तो आपको अपना हैंड रेज करना पड़ेगा ताकि मैं आपको अलाउ कर सकूँ कि आप जॉब दे सकूँ। नो, कोई जॉब नहीं देना चाह रहा। चलें ठीक है जी। फिर ये आपकी क्लास में नगीना होती है कि नहीं है? नगीना जॉन फिलहाल में क्लास में नहीं है? अच्छा है जी सर, नहीं है। फिलहाल आप सब लोग वाकिफ हैं, लफ्ज है जी ज्यूज यहूदी। यहूदियों का जो मुकद्दस मजहबी निशान है वो डेविड स्टार कहलाता है, दाऊदी सितारा। उसके आठ कोने होते हैं, वो आठ कोना वाला स्टार जो है उनका मुकद्दस मजहबी निशान है यहूदियों का। ये चीज़ जब नाज होती हैं वो आप उसमें बिल्कुल पैदल हैं। फिलहाल देखिए कि स्टार आमतौर पर पाँच वाला या जैसे यहूदियों का स्टार है आठ कोनों वाला, यहाँ जो बाई चांस आपके सामने है इसमें चार पाँच के करीब आपको स्टार्स की रेज नज़र आ सकती हैं। याद रखिएगा कि ये पॉसिबल है कुछ जो रूट्स हैं डाइकॉट की कुछ पौधों के उनमें 10, 11, 12, मेरे खुद 11 या 12 तक मैंने रेज खुद देखी हुई है कुछ स्लाइड्स के अंदर। मुख्तलिफ पौधों की जब स्लाइड चेक करते हैं तो उनमें स्टार्स की जो रेज हैं डाइकॉट रूट की तादाद कई काफ़ी ज़्यादा हो सकती है। मैंने खुद 11 तक मैंने काउंट की हुई है स्लाइड के अंदर। चार पांच जो है वो कॉमन है। अभी एक और डायग्राम देखेंगे। अब ये तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जिसकी बेस पे हम पहचानते हैं कि ये डाइकॉट रूट है। इसमें एक छोटा सा पॉइंट है, ये पॉइंट बहुत इम्पॉर्टेंट है। जो डायग्राम मैंने दी है इसमें एक ये डायग्राम है, दूसरी ये है, तीसरी ये है। बाजार तीनों एक जैसी हैं लेकिन बहुत गौर से देखते हैं क्या आप इसमें कोई फर्क पॉइंट आउट कर सकते हैं। ईजा का माइक तो ऑन है, अगर कोई और बताना चाहे कि इसमें कोई फर्क आपको नजर आ रहा है तो वो अपने अपने हैंड प्रोड्यूस करेगा तो मैं उसको अलाउ कर सकूंगा। ईजा जॉब देना चाहे तो जॉब दे सकती है, और कोई जॉब देना चाहे तो उसको हैंड रेज करना पड़ेगा। जी कोई अगर आंसर देना चाहता हो तो हैंड रेज कर सकते हैं। नो चलिए कोई बात नहीं है जी, दोबारा वक्त दीजिएगा। ये जहाँ मैं पॉइंटर से इशारा कर रहा हूँ चेक करें कि इसमें जो स्टार बना हुआ है उसके सेंटर में जो ये सेल्स हैं ये थिन वॉल्ड हैं बारीक, और ये पिथ, दिस इज ए पिथ। जबकि जो ये वाले सेल्स हैं ये मोटे मोटे, ये जाइलम के सेल्स हैं। स्टार बिल्कुल बना हुआ है लेकिन स्टार का जो सेंटर वाला पोर्शन है जैसे स्टार फिश की डिस्क होती है वो पेरेंट का मिसाल से, दिस इज एन एक्सेप्शन। आमतौर पर ऐसा नहीं होता, मेरी बात पर गौर कर लीजिए, आमतौर पर ऐसा नहीं होता। सेकेंड डायग्राम को देखिए, इसके सेंटर में भी बहुत मोटे वाले हैं और बाहर भी मोटे वाले सेल्स हैं, यानी इसमें पिथ नहीं है, इसमें भी पिथ नहीं है। फिर सुन लीजिए, ज़्यादा डाइकॉट रूट्स में पिथ नहीं होती है। मैं इसका फिक्र जो बोलूँगा लिखूँगा, मोस्टली पिथ एब्सेंट एंड डाइकॉट रूट। मेरा फिक्र फिर सुन लीजिए, इन डाइकॉट रूट पिथ इज मोस्टली एब्सेंट। मैंने फिक्र को दो बार बोल दिया, दो मतलब स्ट्रक्चर्स के साथ दोनों का एक मतलब है। आमतौर पर डाइकॉट रूट में पिथ नहीं होती। अब आमतौर पर का मतलब है कि आमतौर पर थी, लेकिन चंद ऐसी एक्सेप्शन हैं जिनमें है, जैसे कि यहाँ पे आप देखते हैं। ये मुझे इसलिए एक्सप्लेन करना पड़ा कि आपके पास जो बुक्स हैं मैंने और डायग्राम भी भेजी हुई हैं, ये इसकी बाकी डायग्राम मुझे अभी छोटा करना पड़ेगा। डायग्राम जो मैंने बाकी सेंड किए हैं कंफर्म करना पड़ेगा जी। जी बिल्कुल आगे जी, इस डायग्राम को गौर से देखिए, ये आपके पास जो बुक्स हैं उन्हीं में से एक डायग्राम ली गई है। और कीजिए, इसमें स्टार बना हुआ है, स्टार की रेस कितनी है आपने बतानी है। जी बता सकते हैं कितनी रेस हैं? इधर या और कोई जॉब देना चाहे तो हैंड रेस करना होगा जी। ये हीरा जॉब देना चाह रही है जी, यू कैन अनम्यूट। सर 9 रेज है जी, बिल्कुल ठीक है। और दूसरा सवाल ये है, क्या इसमें पिथ है कि नहीं है? सर है इसमें पिथ। चलिए फिर सुन लीजिए, जिनके पास ये वाली बुक है जहाँ से ये डायग्राम ली गई है नोट कर लीजिए। जो तस्वीर आपने देखी है यहाँ मैंने दिखा दी है, ये बहुत कम ऐसे पौधे होंगे जिनमें पिथ मौजूद होगी। डाइकॉट में आमतौर पर पिथ नहीं होती है। फिर सुन लें मेरा फिक्र, मैं दोबारा बोल रहा हूँ, आमतौर पर डाइकॉट रूट में पिथ नहीं होती है। मैंने लफ्ज इस्तेमाल किया आमतौर पर जनरली, लेकिन चंद पौधे ऐसे हैं जिनमें पिथ होती है जैसे आप यहाँ देख रहे हैं जी। ये बात याद रहेगी नहीं याद रहेगी? आमतौर पर नहीं होती है,
ताहम कुछ पौधों में होती भी है। और जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको मोनोकार्ड से, तो हम वहाँ पे यही फिक्र लिखेंगे कि मोनोकार्ड में पित्त आमतौर पे होती है और डाईकार्ड में पित्त आमतौर पर नहीं होती। ये दो स्टेटमेंट हैं कंपैरिजन के लिहाज से। कंपैरिजन पूरा हुआ? मैं वापस उसी डायग्राम में आ रहा हूँ जो हमारा असल सवाल था, जो कहाँ चली गई डायग्राम। जी अब इसी डायग्राम को दोबारा, अब दो पॉइंट आपके सामने बयान कर दिया मैंने, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, सिर्फ ये दो पॉइंट है, हम इनकी बेस पे पहचान सकते हैं कि ये डाईकार्ड रूट है मोनोकार्ड रूट है। अब हमने इस तस्वीर को ज़्यादा गौर से देखना है, इसमें तीसरा पॉइंट भी नज़र आ जाएगा। इसके सेंटर में जहाँ पित्त होनी चाहिए पित्त नहीं है, बल्कि बहुत बड़े बड़े मोटे सेल्स हैं, ये मेटाजाइलम के सेल्स हैं। और जो जो आप किनारों की तरफ जाएंगे, जो स्टार्स की जो रेज होती हैं, वहाँ पे सेल ज़रा छोटे होते जाएंगे। जब बिल्कुल आखिरी स्लोप पहुँचेंगे वहाँ बहुत ही छोटे साइज के सेल भी हो सकते हैं, जिनको प्रोटोजाइलम का नाम दिया जाता है। अच्छा, अब नोट कीजिए, इस तारे की जो दो बाजू हैं, ये और ये, एक वी बना रहे हैं। इस वी के दरमियान में ये, अब ये चूंकि और बड़ा नहीं हो सकती है डायग्राम, ये फ्लोएम है। दिस इज फ्लोएम, जहाँ मैंने पॉइंटर रखा हुआ है, इसके नीचे जो सेल्स हैं, कलर का हल्का सा फर्क है, दिस इज फ्लोएम। अब आपने बहुत ही गौर से देखना है, मैं पॉइंटर को थोड़ा सा मूव करूँगा, इसके जस्ट नीचे यहाँ पे जाइलम और फ्लोएम के दरमियान ये कैम्बियम के सेल मौजूद हैं। डाईकार्ट रूट में आमतौर पर जाइलम और फ्लोएम के दरमियान कैम्बियम मौजूद होती है। यहाँ पे ये कैम्बियम है, यहाँ पे ये कैम्बियम है, जबकि मोनोकार्ट रूट में कैम्बियम नहीं होती है। आज भी जैसे कल स्टेम में किया था, आज मैंने रूट में बिल्कुल वैसे ही तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बयान कर दिए हैं। तस्वीर भी हमने सिर्फ डाईकार्ट की देखी है, मैंने डाईकार्ट और मोनोकार्ट का कंपैरिजन साथ ही कर दिया है। यहाँ पे मौजूद हैं कैम्बियम, जबकि मोनोकार्ट में कैम्बियम मौजूद नहीं होगी। जी, ये एक तस्वीर जो आपको दिखा दी गई है ये कंप्लीट है। उसके बाद मैं इस तस्वीर को थोड़ा सा बड़ा करता हूँ। अभी ये आपके लिए थोड़ी सी है, थोड़ी सी डिम है, लेकिन ये टॉपिक होगा आपकी बुक्स में, मौजूद होना चाहिए टॉपिक, ब्रांच रूट्स। अब हमने जब पढ़ा था ओरिजिन ऑफ ब्रांचेस, स्टेम के लिहाज से हमने ओरिजिन ऑफ ब्रांचेस पढ़ा था, तो वहाँ पे लफ्ज़ था, एक बड़ा वाज़ह लफ्ज़ था कि आमतौर पर जो लीव्स और ब्रांचेस हैं वो एक्सोजीनस अपीयर होती हैं, चंद एक्सेप्शन है जिनमें ट्यूनिका की वजह कॉर्पस से भी पार्टिसिपेशन होती है। लेकिन और कीजिए, जो रूट्स हैं इनकी ब्रांचेज अंदर से निकल के आती हैं, काफ़ी अंदर से पेरीसाइकिल से निकल के आती हैं। पेरीसाइकिल वो लेयर है, इसका जिक्र पीछे कहीं ना कहीं आज का होगा, पर जब हम आगे स्टडी करेंगे रूट के डिटेल्स में वहाँ भी होगा। एंडोडर्मिस के जस्ट अंदर पेरीसाइकिल की लेयर होती है और वहाँ से ये ब्रांच रूट, अब ये एक्सेप्शन है, इसमें से एक रूट निकली हुई है, इसको छोड़ दें, ये पोली आर्च थी, ये वाली जो रूट आप देख रहे हैं पोली आर्च है, ये टेट्रा आर्च है चार वाले, इसमें जहाँ पे जाइलम है उसके बिल्कुल मुतबादल से निकल गई है, ये ट्राई आर्च है, इसमें भी जाइलम रे के मुतबादल से निकल गई है, जबकि ये लोअर प्लांट की रूट दिखाई है, इसमें ब्रांच रूट से है वो थोड़ी सी पेचीदगी से निकलेगी। मुख्तलिफ पौधों में रूट्स के निकलने के, ब्रांच रूट के निकलने के चांसेस हैं। ये पोली आर्च है, इसमें दो मुख्तलिफ जगहों के दरमियान में, जो दो मुख्तलिफ रेज हैं उनके दरमियान में से ये रूट जो ब्रांच है वो निकल के आ गई है। जी, ये मैंने ब्रांच रूट्स के हवाले से एक तस्वीर आपको दिखा दी, एक्सप्लेन कर दी। जी, अब इस तस्वीर को, ये पहले आपके साथ आमने सामने आ चुकी है, आपकी किसी बुक में मौजूद है डायग्राम ये वाले। इसमें याद रखिएगा, सबसे बाहर एपिडर्मिस है, एपिडर्मिस के ऊपर क्यूटिकल क्लियर होती है, लेकिन रूट में क्यूटिकल उतना वेल डिफाइंड नहीं होता जितना स्टेम में होता है, क्योंकि इसका कोई स्पेसिफिकेशन नहीं है। रूट के बाहर रूट हेयर्स होते हैं जिससे आप पहले से वाकिफ हैं। इसके जस्ट नीचे यहाँ से लेके यहाँ तक कॉर्टेक्स है, दिस इज द कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स आप ऑलरेडी जानते हैं, पढ़ चुके हैं पेरेंटामा सेल्स हैं इसके अंदर। यहाँ पे जो बहुत ही स्पेशल लफ्ज है वो है एंडोडर्मिस। एंडोडर्मिस इज इनर मोस्ट लेयर ऑफ कॉर्टेक्स, जो कि वेल डिफ्रेंशिएटेड है। यहाँ पे इस तस्वीर में ये एंडोडर्मिस दिखाई गई है। एंडोडर्मिस के हवाले से एक फिक्र है जो कि फिजियोलॉजी, प्लांट फिजियोलॉजी स्पेसिफिक फोर में आपका पार्ट है, मैं फिक्र यही बोल देता हूँ। एंडोडर्मिस के सेल्स में कैस्पेरियन स्ट्रिप्स होती हैं, कैस्पेरियन खास किस्म की वैक्स है जो
और ये एक स्पेशल जगह पे लोकेट करते हैं, उस जगह को हम कहेंगे रेडियल वॉल्स, सेल्स की रेडियल वॉल्स, रेडियल वॉल जो अलोंग द रेडियस है। अगर ये सेंटर है, ये सेल जो वो दीवारें जो सेल्स की साइड दोनों साइड राइट लेफ्ट साइड या अपर और लोअर साइड। दूसरा है टेंजेंशियल, ये एंगल टेंजेंशियल है, इन वॉल्स के ऊपर स्ट्रिप नहीं होगी, यहाँ पे नहीं होगी, लेकिन जो रेडियल वॉल्स हैं उसके ऊपर कैस्पेरियन स्ट्रिप लगी होती है जो पानी के रास्ते को ब्लॉक करती हैं। मैं तीन लफ्ज़ बोल रहा हूँ, आपने सिम्प्लास्ट, एपोप्लास्ट और वैक्यूलर पाथवे का नाम पढ़ा होगा इंटर लेवल के ऊपर। और ये जो कैस्पेरियन स्ट्रिप्स हैं ये सेल वॉल के जरिए जो पानी गुजर रहा होता है उसको रोक देती हैं, सिर्फ और सिर्फ जो पानी साइटोप्लाज्म के अंदर से होकर गुजरता है उसको जानते हैं। इसलिए हम एक स्टेटमेंट सॉल्व करते हैं, एंट्रोस पानी की मूवमेंट को कंट्रोल करती है। दोबारा देख लीजिएगा, ये डाइकॉट की रूट जो किसी एक बुक में जो आपके पास मौजूद होगी कुछ बच्चों के पास, इसमें पिथ मौजूद है जो आमतौर पर नहीं होती होती है। इसमें चेक करें पेरिसाइकल्स ने शो की है, जी शो की हुई है, जाइलम सॉरी एंट्रोमस के अंदर की तरफ बारीक और ये क्लियर मौजूद है पेरिसाइकल। अभी भी देखिएगा इसमें स्टार शेप जाइलम है, पिथ प्रेजेंट है और हर दो जाइलम की रेस के दरमियान में फ्लोएम भी मौजूद है। इस तरह बाकी सेल पेरेंट का सेल जो खासतौर पर नजर आ रहे हैं जी। ये थी जी डाइकॉट रूट, डाइकॉट रूट का स्ट्रक्चर मुकम्मल हो गया। अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ आ रहे हैं, ये तस्वीर आपके सामने है और इस तस्वीर को मैं पहले इसकी जगह पे फॉन्ट से दिखाना चाहूँगा जी, ताकि वो अब इसको कंफ्यूज ना हो जाए देख के कहीं। जी जी बिल्कुल, मैं आपको ये वाली स्लाइड दिखाऊंगा पहले, ये आपके पास है या नहीं है ये आपने बताना है, फैसला करते हैं। पर डायग्राम को देखिए, इट इज टी एस ऑफ मोनोकॉट रूट, इट इज टी एस ऑफ मोनोकॉट रूट, और ये सिर्फ उसका वो जो सेंट्रल पोर्शन है वो बड़ा करके दिखाया गया है। मैं इससे अगली डायग्राम देख रहा हूँ कि खुदी है कि नहीं है, मुझे लगता है कुछ एक डायग्राम मिस हो गई है सेंड करते हुए। चले बहर बाद में देखते हैं इसको, इसको मैं थोड़ा सा ऊपर करके देखता हूँ। नहीं, अब उसकी रीज़न ये है, याद रखिएगा जो टी एस एफ मोनोकॉट रूट है ये भी गोल है बाहर से, एपिडर्मिस उसके अंदर कॉर्टेक्स है, एपिडर्मिस सबसे बाहर होगी ये कॉर्टेक्स है और उसके अंदर यहाँ पे ये एंडोडर्मिस है। एंडोडर्मिस को बहुत गौर से देखिए जो कि इसमें खासियत क्लियर नज़र आ रही है। बहरहाल ये तो है, लेकिन जो चीज़ एक्चुअल चीज़ जो होनी चाहिए वो उसमें नहीं दिखाई जा सकती है और ये प्रॉपर दिखाई भी नहीं गई हुई है। इसमें कैस्पेरियन स्ट्रिप्स मौजूद होती है जिसका जिक्र किया गया है, इसके अंदर सेंटर पे आ जाएं, मोनोकॉट रूट के सेंटर में पिथ प्रेजेंट, ये पिथ है जिसको मैं पॉइंट आउट कर रहा हूँ, ये पिथ प्रेजेंट है। डाइकॉट रूट में पिथ मौजूद आमतौर पर नहीं होती, फिर मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। ये जो मोटे मोटे सेल आप देख रहे हैं ये जाइलम के साथ से, अब देखें ये जाइलम, ये फ्लोएम, फिर जाइलम, फिर फ्लोएम, फिर जाइलम, फिर फ्लोएम। दोबारा और कीजिएगा, मैंने जो डायग्राम आपके सामने रखी है और एक्सप्लेन कर रहा हूँ, जाइलम फ्लोएम फिर जाइलम फिर फ्लोएम फिर जाइलम फिर फ्लोएम, जाइलम और फ्लोएम अल्टरनेट है, जाइलम एंड फ्लोएम आर प्रेजेंट अल्टरनेटली और बाहर ये एक रिंग की शक्ल में है, बाहर आपको एक रिंग नजर आ रहा है। लेकिन यहाँ पे गौर कीजिए कि इस रिंग में, और कल हमने जो डाइकॉट स्टेम का रिंग देखा था, कल की वर्डिंग थी वेस्कुलर बंडल्स अरेंजमेंट, उसमें वेस्कुलर बंडल थे जिसमें जाइलम फ्लोएम इकट्ठे थे, इसमें जाइलम फ्लोएम इकट्ठे नहीं है, जाइलम ये बड़े बड़े सेल्स लगाते हैं, फ्लोएम के छोटे छोटे सेल दरमियान में, फिर जाइलम फिर फ्लोएम अल्टरनेट पड़े हुए हैं, जाइलम और फ्लोएम अल्टरनेट हैं और ये रिंग में मौजूद है, जो ज्यादा प्रोमिनेंट है वो जाइलम है और ये रिंग की शक्ल में मौजूद है। और ये भी ये देखिएगा कि जहाँ पे ये एंडोमेस के जस्ट नीचे पेरिसाइकल के लिए मौजूद है, इसलिए पेरेंट का मसल से बाई चांस जो तस्वीर आपके सामने है जी इसमें नजर आएगा, इस मेटाजाइलम के मोटे सेल के अलावा यहाँ पे कुछ छोटे सेल भी हैं, यहाँ भी कुछ छोटे सेल मौजूद हैं, ये आमतौर पर प्रोटोजाइलम के सेल होते हैं, प्रोटोजाइलम मेटाजाइलम दोनों मौजूद हैं जाइलम के लिहाज। फ्लोएम ये डायग्राम बहुत बड़ी करने के बावजूद बहुत छोटी आपको नजर आ रही है, यहाँ पे फ्लोएम के सेल, फ्लोएम में सीव सेल्स के नाम से आप पहले से यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मौजूद है। ये था जी ऑल अबाउट टी एस और स्ट्रक्चर ऑफ ए मोनोकॉट रूट,
या देखिएगा मोनोकॉटोट में जाइलम और फ्लोएम के दरमियान में कैम्बियम नहीं है, डाइकॉटोट में कैम्बियम मौजूद है। इस तरह से तीन डिफरेंट कैरेक्टराइजेशन की बेस पे, उसमें था स्टार शेप जाइलम, इसमें स्टार शेप नहीं है बल्कि ऑल्टरनेट जाइलम फ्लोएम है, उसमें जाइलम और फ्लोएम के दरमियान में कैम्बियम मौजूद थी, इसमें जाइलम फ्लोएम के दरमियान में कैम्बियम मौजूद नहीं है। ये वो मेजर पॉइंट्स ऑफ डिफरेंसेस हैं। और उसमें आमतौर पर कितनी होती, इसमें आमतौर पर पिथ मौजूद होती है, ये जनरल कैटेगरी है पिथ का मौजूद होना। पहले ये थे जो तीन कैटेगरी, और उसके साथ ये भी चेक कीजिएगा, ये जो ये वाले सेल्स आप देख रहे हैं ये पेरेंट सेल है, कॉर्टेक्स की सेल है, ठीक है। इसको छोटा करते हुए मैं किसी और डायग्राम की तरफ जाना चाहता हूँ, जो मेरे ख्याल में ये वाली थी जी। ये डायग्राम भी मोनोकॉट रूट की है, ये कंप्लीट डायग्राम है। इसमें बाहर रूट हेयर्स देख रहे हैं, एपिडर्मिस है, एपिडर्मिस के ऊपर हल्की सी कुटिकल ग्रे भी होती है, यहाँ से यहाँ तक कॉर्टेक्स है जो आप पहले देख चुके हैं, ये एंडर्मिस है, एक्सप्लेन हो चुकी हुई है। ये मोटे सेल जाइलम के हैं, और याद रखिएगा हर दो जाइलम के दरमियान में फ्लोएम मौजूद होती है, और एंडर्मिस के लिए सदर पेरिसाइटल के लिए भी मौजूद है। ये जनरल आउटलाइन है, ये मोनोकॉट रूट की, इसमें याद रखिएगा ये पिथ है सेंटर में, और ये जनरल आउटलाइन है। इसके साथ ही हमारा कंपैरिजन और स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर भी मुकम्मल हो गया मोनोकॉट रूट का, और कंपैरिजन भी मुकम्मल हो गया। किसी का कोई क्वेश्चन हो तो आप अपना हैंड रेज करके सवाल पूछ सकते हैं। ये ब्रांच रूट्स थी, अगर हमें सारी डायग्राम स्क्रीन हो गई हैं जी। ये तस्वीर जी मैंने कहा था जी, मैं इसको बाद में स्क्रीन करूँगा। ये तस्वीर जो आप ही किसी से ली गई, इसमें रूट हेयर्स, एपिडर्मिस, कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स में कई किस्म के सेल्स हैं, बाहर छोटे हैं लेकिन मोटी दीवारों वाले हैं, स्पोर्ट के लिए हैं, अंदर की तरफ कदरे बारीक दीवारों वाले हैं। इस डायग्राम की खामी यह है कि इसने तमाम सेल लाइनों में बना दिए हैं। सुन लीजिए, इसकी गलती क्या है, इसने सारे के सारे सेल लाइनों में कर दिए हैं, ऐसे सेल नहीं होते जैसे इस डायग्राम में बने हुए हैं। जो डायग्राम को पहले दिखाई थी, जो डायग्राम इससे पहले दिखाई थी वो ज़्यादा बेहतर डायग्राम थी। ये डायग्राम में जो सेल लाइनों में बने हुए हैं, सेल ऐसे नहीं होने चाहिए, और ना ही सेल ऐसे होते जैसे इस डायग्राम में दिखाए गए हैं। पर इस खामी के अलावा बाकी ठीक है, ये खामी है इसकी, बाकी सब चीज़ें इसमें मोटे वाले ये मेटा जाइलम हैं, छोटे वाले प्रोटो जाइलम होते हैं जो बिल्कुल आखिरी सिरे हैं। ये दो जाइलम जाइलम और दरमियान में फ्लोएम है, जाइलम हर दो जाइलम दरमियान में फ्लोएम के सेल। ये जो डायग्राम बहुत छोटी है, फ्लोएम के सेल कितने क्लियर नजर आ रहे हैं, कितने नजर आ रही है। पर ये डायग्राम भी आपकी क्लियर हो गई, डायग्राम को देखने कौन सी है, ये एक्सप्लेन हो चुकी हुई है। ये मैं पहले तो आ चुका हूँ कि वही वाली डाइकॉट की ऐसी रूट जिसमें वाजह तौर पर पित्त नजर आ रही है, आमतौर पर पित्त नहीं होती है, ये पॉइंट मैंने एक्सप्लेन कर दिया था। तो पाँच जी, ये भी एक्सप्लेन मुश्किल, इसमें कोई ऑल्टरनेट जाइलम और फ्लोएम नजर आ रहे हैं। पर हमारा आज का क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, हमारे पास 2 से 3 मिनट का टाइम है। अगर आप कोई सवाल पूछना चाहें तो आप सवाल पूछ सकते हैं, आप हमें ब्रेज कर सकते हैं सवाल पूछने के लिए, क्योंकि ईजा अगर पूछना चाहे तो ईजा ऐसा पूछ सकती है, वो ऑलरेडी अनलिमिटेड। और ये भी याद रखिएगा कि सिलेबस में एक बार तत्न चेक कर लीजिएगा, जहाँ तक मुझे याद है थ्योरी में रूट शामिल है, प्रैक्टिकल में रूट शामिल नहीं है। प्रैक्टिकल में सिर्फ स्टेम का और लीफ का सेक्शन है, थ्योरी में रूट, स्टेम, लीफ तीनों मौजूद हैं। एक बार नजर खुद मार लीजिएगा सिलेबस जो मुझे याद है, उसमें प्रैक्टिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से रूट शामिल नहीं है। ये और याद रखिए जो रूट शामिल नहीं है वो सिर्फ इस रेफरेंस है कि सेक्शन कटिंग है, जो सेक्शन कटिंग का टॉपिक है उसमें सिर्फ स्टेम और लीफ का जिक्र है, रूट का नहीं है। लेकिन आइडेंटिफिकेशन भी आ सकती है, अगर ये रख दी जाए कि इसको देख के पहचाने, इसके डायग्राम ड्रा करें, इसके कैटर लिखें, तो एक अलग क्वेश्चन होगा। और ये शॉर्ट क्वेश्चन वैसे भी ऑब्जेक्टिव टाइप किस्म के पूछे जा सकते हैं प्रैक्टिकल्स के अंदर जी। किसी का कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं, हमारे पास 2 से 3 मिनट का टाइम है जी। जरा कुछ पूछना चाहती है जी, अनम्यूट करें, अनम्यूट कर लो अपने आप को जी, पूछें। सर ये जो अभी सामने है ये एक बार भी एक्सप्लेन कर दें, जो ये तस्वीर है जी सर, किसी का जी नोट करें कि ये ट्रांसफर सेक्शन है मोनोकॉट रूट का। हमने कैसे पहचाना कि ये मोनोकॉट है, इसमें स्टार्टशिप जारी नहीं है, बल्कि देखें
जाइलम, फिर फ्लोएम, फिर जाइलम, फिर फ्लोएम, अल्टरनेट है, जाइलम फ्लोएम अल्टरनेट है, बिजार एक रिंग में है लेकिन ये अल्टरनेट। ये दूसरे उसमें पिथ प्रेजेंट है जबकि डाइकॉट रूट में पिथ प्रेजेंट नहीं होती है। इसमें कैम्बियम नहीं है, डाइकॉट रूट में कैम्बियम मौजूद होता है जाइलम फ्लोएम के दरमियान। बाकी सब चीज़ें इसके बाहर सबसे बाहर रूटेड्स, एपिडर्मिस, कॉर्टेक्स, एंडोडर्मिस, पेरिसाइकल, ये फ्लोएम, ये जाइलम, ये मोटे सेल मेटाजाइलम है और सेंटर में पिथ। पिथ का तल्लुक भी स्टोरेज के साथ है, इसका तल्लुक भी स्टोरेज के साथ है, एंडोम्स का तल्लुक रेगुलेशन ऑफ वाटर के साथ है, पेरिसाइकल का तल्लुक प्रोडक्शन ऑफ ब्रांच रूट के साथ है, जाइलम और फ्लोएम का फंक्शन आप ऑलरेडी जानते हैं, पढ़ चुके हैं जी। और कोई क्वेश्चन जी? एनी मोर क्वेश्चन बाय एनीवन एल्स? किसी और का कोई और क्वेश्चन हो? ये जो स्ट्रक्चर था ये उसी के एफटीएस कंप्लीट है। इस डायग्राम को भी दोबारा देख सकते हैं, स्टार शेप डायग्राम। ये इनमें मैंने बताया था कि डाइकॉट में कई वैरायटीज हैं, बहुत मोटे सेल, त्रिभुजाकार साइज के सेल और ये पिथ वाले सेल जो कि चंद एक डाइकॉट रूप में मौजूद हो सकते हैं। बाकी सेल हम ये चेक कीजिएगा, मैंने वो कहा था एक डायग्राम के बारे में कहा था, उसके डायग्राम में कुछ कमियां, उसने सारे सेल तरतीब से बनाए हुए हैं, सेल तरतीब से नहीं होने चाहिए, सेल ऐसे होते हैं जैसे यहाँ बने हुए, सेल रेगुलर तरतीब में नहीं है जैसे एक डायग्राम पीछे हम देख चुके हैं। वो डायग्राम ठीक नहीं थी जो आपको दिखा दी गई, आप खुद चेक कर लीजिए वो कौन सी बुक से लिखी है।